नमस्कार। आज हम डॉक्टर स्पेक्ट्रा में आयुष मीना जी का वीडियो शेयर करने जा रहे हैं, जो कि जबलपुर से हैं, जिनको टिनाइटिस का प्रॉब्लम पिछले 1.5 साल से था। हमारे ट्रीटमेंट के बाद अब उन्हें 85% बेटर है। उनको ये प्रॉब्लम दोनों कानों में थी और रात को नींद आने में भी दिक्कत होती थी। रात की आवाज़ उनकी और बढ़ जाती थी। आइए उनका वीडियो देखते हैं। आयुष जी, सबसे पहले तो बहुत थैंक यू आपका वीडियो देने के लिए। थैंक यू। सर, मेरे को जानना है कि आपको टिनाइटिस का प्रॉब्लम शुरू कैसे हुआ था। हाँ जी मैम, मैं एक शादी में गया था तो वहाँ बारात में डीजे में रहा थोड़ी देर। तो फिर आने के बाद मुझे ऐसा लगा कि कान में थोड़ा सा आवाज़ आ रही है, तो फिर ऐसे। ठीक है, तो उसके लिए आपने क्या क्या किया। मैम मैंने डॉक्टर्स को दिखाया बहुत सारे, फिर होम्योपैथी भी दिखाया। उनने कुछ दवाइयाँ दी, उससे आराम नहीं हुआ कुछ ज़्यादा। अच्छा। फिर मैंने आपकी उस पे देखा ऑनलाइन, तो फिर आपके पास। ओके, तो आपने हमारे पास ट्रीटमेंट ऑनलाइन लिया था कि आप यहाँ पे आए थे। नहीं मैम, मैं आया था आपके ऑफिस। ओके, तो जब आपको हमारे बारे में यूट्यूब से पता लगा था। हाँ जी, मैं ऑनलाइन देखता था यूट्यूब में इसके बारे में, तो ओके। मुझे पता चला कि आप ट्रीटमेंट प्रोवाइड करते हैं। ओके। सर, तो आपको टिनाइटिस की वजह से किन किन चीज़ों में प्रॉब्लम होती थी। मैं एक तो इरिटेशन होता था, फिर दिन भर अपना मन नहीं लगता था किसी काम में, फिर बहुत ज़्यादा मतलब मेंटली परेशान हो गया था। ओके, और आपको नींद आने में भी दिक्कत होती थी। हाँ जी, रात में नींद भी नहीं आ रही थी बहुत दिन। और आपको जनरली ऐसे होता था कि रात को ही आपको आवाज़ और ज़्यादा बढ़ जाती थी। हाँ जी। ठीक है, तो अभी जब आपने हमारा ट्रीटमेंट किया तो उसके बाद अभी क्या क्या चेंजेस आप फील कर रहे हैं। हम अभी तो पहले तो मेंटली बहुत रिलैक्स हो गया हूँ पहले की तुलना में। और ओके। फिर आवाज़ भी थोड़ी कम हो गई है, अब थोड़ी आवाज़ बची है, तो वो भी धीरे धीरे। ओके, और जिससे आपको नींद नहीं आती थी, अभी नींद थोड़ा बेटर हो गया है पहले से। हाँ मैम, नींद तो नॉर्मल हो गई। नॉर्मल हो गई है। ओके सर, एंड आपने हमारे ट्रीटमेंट के ड्यूरेशन में क्या क्या चेंजेस फेस करे। जब आपने शुरू किया ट्रीटमेंट, उसके बाद धीरे धीरे कैसे कैसे आपको चेंजेस आए। हम पहले तो लगाया डिवाइस कुछ दिन, तो फिर 15-20 दिन में थोड़ा सा नींद आने लगी। फिर स्ट्रेस कम हो गया, फिर धीरे धीरे मतलब आवाज़ थोड़ी कम, मतलब पता नहीं चला, ग्रेजुअली धीरे धीरे। धीरे धीरे कम हो गया। तो आपको कितना टाइम हो चुका है हमारा ट्रीटमेंट लेते हुए। 1 साल के ऊपर हो गया। ओके, एंड अभी आपको 85% आराम है सर। हाँ जी मैम। ओके सर। सर, ऐसा कुछ तो नहीं हुआ जैसे हमने आपको प्रॉमिस किया आपके ट्रीटमेंट के रिगार्डिंग, उसमें आपने कुछ चीज़ें फेस की हों, जैसे हमारी कॉल सर्विसेज आपको कैसी लगी ड्यूरिंग मैम ट्रीटमेंट सर। कॉल सर्विस तो अच्छी, आप हर वीक में फीडबैक लेते हैं, फिर कोई प्रॉब्लम होती है तो सॉल्व भी कर देते हैं। मेरा बीच में डिवाइस में आवाज लो एम्पलीफिकेशन करना था, तो मैंने कोरियर करा दिया था, तो आपने फिर वहां से करा के दी। ओके सर। सर, जैसे आपके जैसे भी बहुत सारे पेशेंट्स हैं जिनको ये प्रॉब्लम है, तो आप उनके लिए कोई मैसेज देना चाहेंगे। मैं मैसेज तो यही देना चाहूंगा कि एलोपैथी मेडिसिन में, दूसरी जो मेडिसिन में, उसमें इतना इफेक्टिव कुछ ट्रीटमेंट अवेलेबल नहीं है, तो ये जो ट्रीटमेंट है यही बहुत अच्छा है, इफेक्टिव है, तो इसे एक बार ट्राई करना चाहिए। ओके, थैंक यू सो मच सर। एंड क्या हम आपका ये वीडियो यूट्यूब पे पोस्ट कर सकते हैं ताकि हम और पेशेंट्स को अवेयरनेस क्रिएट कर सकें। हाँ जी मैम। ठीक है, थैंक यू सो मच सर। ओके।